गुड मॉर्निंग गाइज जय जगन्नाथ। ये देखते आमर सकाळे आज ब्रेकफास्ट आलू पराठा कराहब। तो ये मु आलू नहीं नौची सिझेबाई प्रेसर सॉल्ट टर्मरिक पाउडर अल्प पानी देकी 3टा सीटी आसवा पर्यंत सीटी देदेवे। मुझे देखु गाजर नहीं स्टफिंग पाई एठी गाजर 2टा बंधाकोबी फूलकोबी नहीं आपण एठी बंधाकोबी भी करें फूलकोबी भी करें। मुझे फूलकोबी आ गाजर ग्रेट करिकी नहीं देखो बंधाकोबीटा अच्छी बंधाकोबी गाजर बीट एमती ग्रेट करिक भी दे पारे वेजिटेबल्स। आमर एठी मसला कषिबा प्याज मु चुन चुन करिक नहीं अदा रसुण कंचा लंका छेचिकी पेस्ट कर नबा मसला कषिबा मु छेचिकी गोटा जीरा भी पकई दूची छेची आनिबा। रसुण आमर अदा छेची आसला तो रसुण को पकईकी भलसे छेची दबा। आप चाहें मिक्सी रे ग्राइंडिंग भी करें। मुझा आलू वेजिटेबल बघारिवाई मुझे छेचिकी नहीं नौचे ता स्वाद अलग टिके आसे। आमे मिक्सी रे तो ग्राइंडिंग सब बेले करता छेचिकी नेले ता स्वाद भी अलग। पैन ले ऑयल नहीं नबा गरम है आसिले गोटा जीरा पकई नबा कटा होइतबा अनियन पकईकी फ्राए करदबा। अनियन आमर भाजी हो सारा परे देखंतु अल्प टिके टाइम छाड़ीदबा अनियन टिके सीझी आसिले आमे अदा रसुण छेचा देदबा। मेठी पिंच ऑफ मेठी हिंग नहीं पिंच ऑफ हिंग आपन चाहे स्किप भी करें। हिंग नेले टिके स्वाद टेस्ट भल लगे ता स्मेल भी आसे। देखंतु अनियन हो सारा पर मु अदा रसुण पेस्ट पकईकी छेचा पकईकी भलसे मिक्स कर दूची सेटा टिके कषि सारा मुझे कस्तूरी मेथी पत्र नहीं नौची हलदी जीरा लंका गुंड नहीं नौची। आपन को राग चाहिए राग अल्प टिके कम करें। ये गरम मसला गुंड मु पकईकी भलसे मिक्स कर दूची मसला को भलसे कषि नौची। कषि आसला परे काश्मीरी मिर्च गुंड मुझे पकाउची भलसे कषि आनिबा। कषि हो सारा परे ग्रेट होइतबा वेजिटेबल गाजर फूलकोबी को मुझे पकईदेवी। देखो अल्प धनिया पत्र काटिकी रखी अल्प टिके पकईदबा मसला रे ता सहित कषि आनले ता स्मेल ता टेस्ट अलग होता है बहुत ही भल लगे। आम देखो मसला कषि आसलानी ये ग्रेट करी रखा गाजर फूलकोबी को मुझे पकईकी भलसे मिक्स करदेवी। भलसे गुड़े सारा पर एठी टेस्ट अकॉर्डिंग मु लूण अल्प दे दूची लूण जेहेतु देई नथिली मसला रे तो ये लूण पकईकी भलसे मिक्स करिकी गोटे मिनिट ढंकेकी सीझापी छाड़देवे। ये देखंतु परिबा सीझापी रखिदेकी मुझे दही रेडी कर दूची मिठा दही आलू पराठा सहित लगे खाइले बहुत ही टेस्ट लगे। आपण टमाटो सॉस भी नहीं पारे। एठी मोर दीदी बड़ जा अटा चकटिकी रखी देइचंती परोटा पाई। आम देखंतु एठी सीझी आसलानी आको आलू जे प्रेशर मारला आलू को काढ़ी ये वेजिटेबल को भलसे मिक्स करदबा। धनिया पत्र वेजिटेबल भलसे मिक्स करदेला आम स्टफिंग रेडी।
ଏଠି ମଜା ରୁଟି କରିକି ଦଉଛନ୍ତି ପରଟା ବନେଇକି ଷ୍ଟଫିଂ କରିକି ପୁରେଇକି ମୁଁ ସେକୁଛି ଯାହା ବେଲିବା ଷ୍ଟଫିଂ କରିବା ମୋ ଭିଡ଼ିଓଟା ସର୍ଟଟା ନେଇଥାନ୍ତି ଏଠି ଛୁଆ ଟିକେ ବଦମାସି କରୁଥିଲା ତ ମୁଁ ନେଇପାରିଲିନି ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ପରଟା ଘିଅରେ ସେକିକି ଭଲସେ ଦୁଇ ସାଇଡ଼ରେ ସେକିକି ଆମର ଆଳୁ ପରଟା ରେଡ଼ି କରି ଆସିଲିଣି ଦେଖନ୍ତୁ कम आंचरे दुई साइड्रे भलसे सेकी नेबे जोर देले आंच पुड़ीଯିବ ଭିତରେ कंचा ରହିବ घिଅ ଦେଇକି ଅଳ୍ପ ଅଳ୍ପ ଆଞ୍ଚ କରିକି ଆମର ପରଟା ଏଠି ରେଡ଼ି ହେଇ ସାରିଲାଣି न्यू वीडियो रेसिपी पाई लाइक एंड सब्सक्राइब निश्चित करेंगे देखो आमर ये रेडी दही बूंदी आलू परोटा सर्व पाई रेडी थैंक यू।